बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान वेदर इंफॉर्मेशन के प्लेटफॉर्म से ताज़ा तरीन सूरत हाल लेकर आपका मेज़बान रईस अहमद आपके साथ हाज़िर है। इस वक्त आप देख सकते हैं सेटेलाइट इमेजेस पर सिंध, जनूबी पंजाब के इलाके, बलूचिस्तान के मशरक़ी इलाकों में इस वक्त बहुत अच्छा थंडरस्टॉर्म मौजूद है और इस वक्त वहाँ से हैवी रेनफॉल की इतलात मौसूल हो रही हैं। कराची समेत सिंध की तमाम तर साहिली पट्टी, जनूबी पंजाब के तमाम तर इलाके जिसमें ख़ुसूसन रहीम यार ख़ान, भावलपुर, भावल नगर के इलाके शामिल हैं, उनमें काली घटाओं के इस वक्त राज है। आप देख सकते हैं बहुत ही गहरे और काले बादल इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं और अगले आने वाले कुछ घंटों के दौरान इन तमाम इलाकों में कराची समेत सिंध की तमाम तर साहिली पट्टी और इस तरह भावलपुर, भावल नगर, रहीम यार ख़ान, सादकाबाद और इस तरह जनूबी पंजाब के कुछ इलाके जिसमें कोई सलमान के पहाड़ी इलाके जाते हैं, खुशदार के इलाके शामिल हैं और इस तरह जो सिंध के तमाम तर इलाके शामिल हैं जिसमें नगर पार्कर, थर पार्कर, दादू, बद्दीन, ठट्ठा, इन तमाम इलाकों में इस वक्त बारिश का सिलसिला जारी है। मूसलाधार बारिशें हो रही हैं और ये सिलसिला अगले चंद घंटों तक बल्कि आज रात भी वक्फे के साथ जारी रहने के इम्कानात मौजूद हैं। इंशाल्लाह आज रात गए कश्मीर, पंजाब के कुछ इलाकों में, इस्लामाबाद समेत रावलपिंडी के कुछ इलाकों में स्केचर टू आइसोलेटेड रेनफॉल होने के इम्कानात मौजूद हैं। कल हमने देखा एक जो पेशन गोई की थी कि वाइड स्प्रेड स्पेल होगा खित्ते पोटवार में, लेकिन वही स्पेल वाइड स्प्रेड हुआ शुमाली इलाके जहाँ जिसमें खैबर पख्तूनख्वा के इलाके, एबटाबाद, हरीपुर हज़ारा के इलाके, कश्मीर के इलाके, इन तमाम इलाकों में आज फ्लडिंग रेनफॉल हुई है, हैवी रेनफॉल रिकॉर्ड की गई है और इस वक्त जो बारिशों का सिलसिला है वो जनूबी पंजाब पर बना हुआ है। मानसून मेहरबान है जनूबी पंजाब पर और इस वक्त आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त काले बादल और बादलों का राज इस वक्त तमाम तर सिंध में, तमाम जो जनूबी पंजाब है इन तमाम इलाकों में बादल बने हुए हैं और वहाँ पर बहुत ही प्यारी घटाएं, बहुत ही प्यारे मनाजर देखने को मिल रहे हैं और वहाँ पर हैवी रेनफॉल होने के की इतलात भी मौसूल हो रही हैं। इंशाल्लाह बारिशों के ये सिलसिले 29 से 30 जुलाई तक जारी रहेंगे। मानसून हवाएँ कराची से कश्मीर मुख्तलिफ़ अवकात में वक्फे के साथ जारी रहेगी और बारिशों के दौरान एहतियात ज़रूर कीजिएगा घरों से निकलते हुए और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, अपने चाहने वालों का, अपने माल मवेशी का, सब चीज़ों का ख्याल रखिएगा, एहतियात भी ज़रूर कीजिएगा। ख़ुसूसन कराची सिंध के जो शहरी इलाके हैं वहाँ पर तो बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है क्योंकि वहाँ पे जो सिस्टम्स लगे हुए हैं, इलेक्ट्रिसिटी, बिल बोर्ड्स और बहुत सारी चीज़ें, नाले वगैरह, उनकी हालत कुछ इतनी अच्छी नहीं है कि वहाँ पर एहतियात के बग़ैर बंदा बारिश में विज़िट कर सके। सो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में ज़रूर याद रखिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मुलाकात होती है इंशाल्लाह कल आपसे लाइव कह रहा हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अर्ली मॉर्निंग वाली वीडियो में। टिल द नेक्स्ट, अल्लाह हाफ़िज़।